हेलो गाइस, तो ये मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया था, पार्सल आया है। इसमें मैंने मंगाया था वेजिटेबल स्टोरेज बॉक्स, जिसको हम फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं वेजिटेबल्स इसमें। तो इसमें पूरा ये 6 का सेट है और इसके साथ एक ये ऐसा लिड मिला है जिससे आपकी सब्जियां बिल्कुल टच होके नहीं चलेंगी और सब्जियां ख़राब नहीं होंगी आपकी सारी। तो ये 6 पीस है और सब में ये लिड मिला है जिसमें आप एक में रख सकते हो और कैप कर सकते हो उसको। और इसको फिर मैंने वॉश कर दिया। देखिए, सारी मैंने वॉश करके अच्छे से इसको क्लीन कर दिया और इसको एक टॉवल से पोंछ दिया, सुखा दिया। फिर मैंने इसमें सारी वेजिटेबल्स अपनी स्टोर कर दी और देखिए कितना सुंदर दिख रहा है इसमें फ्रिज में।